खांसी खांसी अमूमन बारिश और ठंड के मौसम में जब जब मौसम परिवर्तन होता है तो खांसी सर्दी आदमी को पकड़ लेती है। तो आज सिर्फ खांसी की बात करेंगे। खांसी कितने प्रकार का होता है और इसके क्या लक्षण होते हैं? देखिए विजय जी, खांसी तो आप जैसा कहा कि बरसात का मौसम है, बदलता मौसम है, उसमें सर्दी खांसी का होना अमूमन स्वाभाविक बात है। एक डिक्टम है, एक नियम बांध के रखिए, कोई भी खांसी अगर 2 सप्ताह से ज़्यादा की खांसी है तो उसको मौसमी खांसी मत समझिए, उसको तवज्जो दीजिए उस पर, उसमें जांच पड़ताल होनी चाहिए। और जांच पड़ताल होने के बाद, क्योंकि 2 सप्ताह के बाद की खांसी वो टीबी भी हो सकती है, 2 सप्ताह के बाद की खांसी कैंसर भी हो सकता है, निमोनिया भी हो सकता है, यानी जितने भी गंभीर कारण हो सकते हैं खांसी के, अगर लंबे समय से खांसी है तो उसको मौसम की खांसी करके उसको दरकिनार नहीं करना है, उसको इग्नोर नहीं करना है। तो पहला मैसेज तो ये जाना चाहिए। खांसी तो 2 तरह का अमूमन होता है, ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ कहते हैं, यानी एक खांसी हुई जिसमें कोई बलगम बाहर नहीं आ रहा है, और जो प्रोडक्टिव कफ है उसमें बलगम बाहर आ रहा है। तो बहुत सारे कारण होते हैं जिसमें ड्राई कफ होता है, बहुत सारे कारण होते हैं जो प्रोडक्टिव कफ होता है, उसके भीतर हमको नहीं जाना है। लेकिन खांसी अगर है साथ में बुखार है तो अगर ड्राई कफ भी है चाहे प्रोडक्टिव कफ है, आपको जांच कराना पड़ेगा, इसमें कहीं न कहीं लंग्स में इन्फेक्शन है। अगर सिर्फ सर्दी खांसी है और अगर 4 दिन 5 दिन का है तो सिंपल, अगर ड्राई कफ है तो उसमें एंटीटसिव कहते हैं हम लोग, यानी जो खांसी को दबा देने वाला सिरप होता है उसको हम लोग देते हैं, जैसे कोडीन टाइप का है। जो प्रोडक्टिव कफ है तो उसमें जो बलगम निकाले, एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं, वो एक्सपेक्टोरेंट दे करके बलगम को हम लोग निकालते हैं। जनरली जो बच्चे होते हैं वो बलगम निकाल नहीं पाते हैं, इसलिए उसमें एक्सपेक्टोरेंट हम लोग नहीं देते हैं, वो प्रेफरेबल नहीं है, उसमें सप्रेसेंट ही देते हैं ताकि बच्चों की खांसी दब जाए। तो लबोलबाब यही है इस पूरे डिस्कशन का कि खांसी को हल्के से नहीं लेना है, लंबी खांसी है उसमें जांच कराना है। और ख़ास करके जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं, जो ओल्ड एज हैं, 60 प्लस वाले, डायबिटीज़ वाले, चाहे अभी तो कोविड का दौर चल रहा है उसमें भी आप खांसी को भी ले सकते हैं, उन लोगों में जांच की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि डायबिटीज़ के मरीज़ को टीबी का इन्फेक्शन लगने का चांसेस ज़्यादा होता है, तो टीबी का जांच करा लें। 60 प्लस वालों में कैंसर का संभावना ज़्यादा रहता है, लंग कैंसर वगैरह, उसमें भी खांसी को इग्नोर न करें। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर आप आगे बढ़ेंगे तो बहुत हद तक आप सफल होंगे। छोटा सा सवाल एक है, गांव देहात में जनरली खांसी होने पे, सर्दी होने पे दवा खुद ही लेते, खुद ही गए और दवा दुकान में सिरप दे दीजिए ठीक हो जाएगा। ये डॉक्टर से सही सलाह लेके दवा लेना चाहिए या खुद भी कोई भी दवा ले लेना? ये तो एक जनरल डिक्टम है, एक सामान्य प्रक्रिया है कि सेल्फ मेडिकेशन हमेशा खतरनाक होता है, क्योंकि जो केमिस्ट है वो तो जनरल आपको सिर्फ खांसी के आधार पर दे दिया। तो मैं समझता हूँ कि एक मेरी अवधारणा है कि अगर आप एक डॉक्टर की सलाह पर लेते हैं तो डॉक्टर उस खांसी के आद्योपांत अध्ययन करके वो समझता है कि किस तरह की खांसी होनी चाहिए, ये लंग्स के द्वारा है कि थ्रोट का खांसी है कि कभी कभी नेजल इन्फेक्शन में भी वहाँ जैसे खांसी होती है, ये डॉक्टर ही बता पाएगा। इसलिए खुद से कभी दवा लेने की परंपरा का अंत होना चाहिए, विनाश होना चाहिए। सेल्फ मेडिकेशन हमेशा खतरनाक हो जाता है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि डॉक्टरों के परामर्श और चिकित्सकीय परामर्श के बाद ही खांसी की दवाई लेनी चाहिए।